चलिए बनाते हैं काढ़े वाली चाय। मेरा गला ना थोड़े दिन से काफ़ी ज़्यादा ख़राब चल रहा है, तो मैंने सोचा थोड़ा काढ़ा बनाया जाए चाय जैसा। तो बस इलायची, लौंग, काली मिर्च और अदरक डालूंगी, फिर इसको अच्छे से पीस लूँगी। उसके बाद एक बर्तन में ना मैं पानी गर्म करूँगी और ये जो मैंने मसाला पीसा है उसको डाल दूँगी। फिर मैं चाय पत्ती डालूंगी और उसको अच्छे से उबालूंगी। दूध मैं इसके अंदर थोड़ा सा डालूंगी क्योंकि मुझे ये काढ़े जैसी बनानी है। दूध मैं फ्लेवर के लिए डाल रही हूँ ताकि पी जा सके, क्योंकि इसके अंदर चीनी नहीं डाल रही मैं। बहुत अच्छी चाय है गाइस, गला एकदम क्लियर हो जाता है। इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।